हेलो दोस्तों, आज हमारे पास है Asus Zenfone Lite L1। तो चलिए देखते हैं इसे हार्ड रीसेट कैसे करना है और FRP बाईपास कैसे करनी है। हार्ड रीसेट करने के लिए आपको पावर की और वॉल्यूम डाउन की को एक साथ दबाना है। जैसे ही आपको एंड्रॉयड का लोगो दिखे, आपको पावर की को छोड़ देना है और वॉल्यूम डाउन की को दबा के रखना है। इस तरह से आप रिकवरी में आ जाएंगे। यहाँ से हमें वाइप डाटा फैक्ट्री रीसेट पे क्लिक करना है। यहाँ से यस करके रीसेट करके। ये तो आसान काम था, लेकिन FRP बाईपास करना थोड़ा ट्रिकी होगा। जैसा कि मैंने अगर आपका मोबाइल करीब 7-8 मिनट में भी स्टार्ट नहीं होता है तो पावर की को दबा के रखिए करीब 10 सेकंड तक। आपका मोबाइल रिबूट हो जाएगा। जैसा कि आप देख सकते हैं, यहाँ पे FRP लॉक का ऑप्शन दे रहा है। इसके लिए आपको क्या करना होगा, वॉल्यूम डाउन की और पावर की को एक साथ दबाइए और स्क्रीनशॉट लीजिए। स्क्रीनशॉट पे शेयर का जो ऑप्शन है वहाँ पर क्लिक कीजिए और वहाँ से फिर मैसेजेस को सिलेक्ट कीजिए। फिर इसके बाद आपको कोई भी एक नंबर सिलेक्ट करना है सेंड करने के लिए। अगर नंबर नहीं है तो आप अपने मोबाइल में कोई पिन भी डाल सकते हैं। उसके बाद आपको ये कोने में नज़र आ रहे हैं 3 डॉट्स पर क्लिक करना है। हेल्प एंड फीडबैक पे क्लिक करना है। मैंने डिटेल्स पे मिसक्लिक किया था। इसके बाद आपको जाना है स्टार्टेड विथ मैसेज। स्टार्टेड विथ मैसेज पे क्लिक करने के बाद आपको लर्न वेयर टू फाइंड ऐप्स पर क्लिक करना है। लर्न वेयर टू फाइंड योर ऐप्स पे क्लिक करने के बाद आपको इस वीडियो पे क्लिक करना होगा। जैसे ही ये वीडियो पे आप क्लिक करेंगे, आपको एरो का निशान दिखेगा। एरो के सिंबल पे क्लिक करना है और फिर इन 3 डॉट्स पे इस तरह से आपका YouTube का ऐप खुल जाएगा। तो अपडेट के लिए पूछे तो नॉट नाउ करना है। उसके बाद YouTube पे हमें सर्च करना है CYX मोबाइल MOBILE FRP। यहाँ से आपको पहले वाले वीडियो पे क्लिक करना है और इस पर डिटेल्स में कुछ लिंक की हुई है। यहाँ से आपको 8.0 वाली जो लिंक है उस पर क्लिक करना है। ये लिंक आपको गूगल क्रोम में खोलनी है, ऑटोमेटिकली ही इसमें खुलेगी ये लिंक कभी कभी प्रॉब्लम दे रही है। अगर आपको भी ये प्रॉब्लम देती है तो टेंशन वाली बात है नहीं। आपको बस सर्च बार पे क्लिक करना है और यहाँ सर्च करना है गूगल अकाउंट मैनेजर 8.0।
और इसे किसी भी वेबसाइट से जहाँ से आपको लगता है कि आसानी से डाउनलोड हो जाएगा वहाँ से डाउनलोड कर लेना। डाउनलोड होने का वेट करना है। जैसे ही डाउनलोड कंप्लीट होगा हमें नीचे एक पॉपअप आएगा, इस पॉपअप का हमें वेट करना है। जैसे ही वो पॉपअप आएगा आपको ऐप को इंस्टॉल करना, गूगल क्रोम को परमिशन देनी है इंस्टॉलेशन की और उसके बाद इस ऐप को इंस्टॉल कर लेना है। उसके बाद आपको फिर से गूगल क्रोम में आना है और यहाँ पर सर्च करना है बाईपास FRP APK। याद रखिए बहुत सारे डुप्लीकेट ऐप्स पड़े हैं, आपको वही ऐप डाउनलोड करना है जिसकी साइज 1.2 MB की। याद रखिए 1.2 MB वाला ही ऐप डाउनलोड करना। जैसे ही ऐप डाउनलोड होगा आपको इसे इंस्टॉल कर लेना। इसे फिर ओपन करना है। उसके बाद ये जो कोने में 3 डॉट्स है इस पर क्लिक करके ब्राउज़र साइन इन पे क्लिक करना है और यहाँ पर किसी भी नए जीमेल अकाउंट से आपको लॉगिन कर लेना। यहाँ पर आप कोई भी एग्जिस्टिंग जीमेल अकाउंट डाल सकते हैं। जैसे ही आपका लॉगिन होगा ये एप्लीकेशन ऑटोमेटिकली एग्जिट हो जाएगी और ऐसा होने के बाद आपको पूरी तरह से बैक आ जाना है सेटअप मेन्यू, जहाँ पर हम मोबाइल को सेटअप कर सकते हैं। और यहाँ से नॉर्मली जैसा हम डिवाइस को सेटअप करते हैं वैसा सेटअप कर लेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं इस बार उसने ईमेल अकाउंट हमसे नहीं मांगा। जैसे ही आपका सेटअप कंप्लीट हो जाए आप चाहे तो सेटिंग्स में जाकर जो आपने गूगल अकाउंट उसमें इंटर किया है उसको डिलीट कर सकते हैं।